पापा का कॉल आया तो ये रिंगटोन, और मम्मी का कॉल आया तो ये रिंगटोन। मेरे होठ जो खुले तो तेरा नाम आवे, पहले तेरी। अब आप अलग अलग कॉन्टैक्ट पे अलग अलग रिंगटोन लगा सकते हो, जिससे फोन जेब में भी होगा, फिर भी पता चल जाएगा किसका कॉल आ रहा है। सबसे पहले मुझे फॉलो करो, नहीं तो स्टेप्स भूल जाओगे। तो इसके लिए कॉल डायलर को ओपन करके कॉन्टैक्ट में से कोई एक को चूज कर लो। देन यहाँ 3 डॉट पे क्लिक करके सेट रिंगटोन पर क्लिक करो। अब यहाँ ऐड रिंगटोन पर क्लिक करके अपना कोई सा सॉन्ग को सिलेक्ट कर लो। डन, आपका रिंगटोन सेट हो जाएगा। अब शेयर कर दो इस रील को अपने दोस्तों के साथ।